अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल एसएच इलेक्ट्रॉनिक्स। तो फ्रेंड्स, आज हमारे पास ये एलजी का एक टीवी आया है स्लिम मॉडल में। इसमें फ़ॉल्ट ये है कि पहले नंबर पे तो इसके कलर भी नहीं आ रहे और दूसरे नंबर पे इसकी आवाज़ भी बंद है और तस्वीर इसकी जो है इस साइड पे ज़्यादा खिंची हुई है। और ये देखें, ये तस्वीर जो है खिंची हुई है। और एक चीज़ और, ये देखें, जैसे ही हम इसके चैनल वगैरह को चेंज करते हैं ये कलर आते हैं और आकर चले जाते हैं, लेकिन कलर ऐसे होते हैं जैसे इनमें कोई जान ही नहीं है। पिक्चर में पिक्चर क्वालिटी कोई अच्छी नहीं है इसकी, कलर आते हैं और चले जाते हैं। और पिक्चर भी जो है इसकी, ये देखें कलर चले जाते हैं और ब्लैक ब्लैक पिक्चर हो जाती है सारी। ये देखें कलर आके चले जाएंगे और आवाज़ इसकी बिल्कुल नहीं आ रही। तो फ्रेंड्स, ये देखें कलर आके चले गए। अच्छा, इसका मसला ये अक्सर जो है, ये बाज़-औक़ात तो ये जो सिस्टम है इसका, इसको ड्राई सोल्ड वगैरह करें तो ये मसला हल हो जाता है। लेकिन ये फ़ॉल्ट, इस तरह के जो अजीब से फ़ॉल्ट होते हैं, इनको फ़ॉल्ट इसका निकलेगा तो फिर ही पता चलना है कि इसका क्या फ़ॉल्ट निकलता है। तो फ्रेंड्स, मैं इसका फ़ॉल्ट ट्रेस करके फिर मैं आपको बताऊंगा कि मैंने क्या किया है और किस वजह से ये फ़ॉल्ट जो है इसका निकला है। ये मैं सारी आपको इसकी डिटेल बताऊंगा। इसका पहले मैं फ़ॉल्ट क्लियर करूंगा तो फिर ही मैं इसका कुछ बता सकता हूँ। ऐसे इसका फ़ॉल्ट की कुछ समझ नहीं आती। लेकिन ये है कि ये देखें, ये इसकी पिक्चर क्वालिटी जो है ये बहुत ज़्यादा ख़राब है, कलर वगैरह नहीं आ रहे। तो ठीक है दोस्तों, मैं इसका फ़ॉल्ट पहले निकालता हूँ, फिर मैं आपको बताऊंगा कि इसका फ़ॉल्ट क्या था और क्या मैंने इसका हल किया है। और दूसरे नंबर पे सबसे पहले मैंने ये करना है कि इसका ये जो आईसी है, सिस्टम आईसी, इसको ड्राई सोल्ड करूँगा। अगर ड्राई सोल्ड करके मसला हल हो गया तो फिर भी आपको बताऊंगा। अगर कोई इसका और फॉल्ट निकला तो फिर मैं आपको बताऊंगा कि इसका क्या फ़ॉल्ट निकला है। तो ठीक है, थोड़ी देर बाद मैं मिलता हूँ आपसे। इसका पहले मैं फ़ॉल्ट निकाल लूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये इसका आईसी भी मैंने ड्राई सोल्ड कर दिया था और ये छोटा आईसी भी ड्राई सोल्ड किया है, लेकिन फ़ॉल्ट बिल्कुल उधर ही स्टिल था, फ़ॉल्ट इसका नहीं निकला। उसके बाद मैंने क्या किया, ये सारा इसको चेक करके फिर इसकी जो एएफसी है, ये देखें, ये देख रहे हैं आप, ये एएफसी का ये पॉइंट है, इसके आगे ये एक रेजिस्टेंस लगी हुई है 1K की। ये जो इधर से वोल्ट जा रहे हैं, इस रेजिस्टेंस के ज़रिए इधर 1.8 वोल्ट एसी जाएंगे, क्रॉस करेंगे, इधर से तकरीबन 16 वोल्ट बनते हैं। और ये वाली रेजिस्टेंस जो है ये इसकी ख़राब थी 1K की। ये मैं आपको लगा के फिर बताता हूँ कि ये फ़ॉल्ट ट्रेस हुआ कि नहीं। अभी तो ये रेजिस्टेंस इसकी ख़राब है, वो मैं चेंज करके देखता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, ये AFC लिखा हुआ है, इसका यही जो पॉइंट है ये आगे आ रहा है। ये मैंने रेजिस्टेंस निकाली है 1K की। अब मैं ये एक किट में से निकाल के मैं दूसरी रेजिस्टेंस लगाने लगा हूँ। ये मैं इधर लगा के आपको सही तरीके से ये फॉल्ट समझाऊंगा। ये देखें, इधर लगा के फिर मैं चेक करता हूँ। हमारा मसला ये है कि हमारी एक पिक्चर क्लियर नहीं आ रही और उसके कलर नहीं आ रहे और आवाज़ नहीं आ रही। ये मैं अभी लगा के रेजिस्टेंस आपको चेक करवाता हूँ।
घर में क्रिएट हुई होती है। ये मेरे पास अक्सर मैंने बड़ी मिड चलानी है। मिड 30 जब आते हैं ना हमें तो वो हो जाता है। तो फ्रेंड्स ये देखें, लगती है तो अगले दिन पता ही नहीं चलता कि चोट कहाँ लगी थी। तो मेरा आप सबको यही मशवरा है कि आज ही पेन किलर रिंग मंगवा लें। सिर्फ 999 रुपए की एक पेन किलर रिंग खरीदें और साथ में दूसरी रिंग हासिल करें बिल्कुल फ्री, बिल्कुल मुफ्त और होम डिलीवरी चार्जेस होंगे। Carlos Iglesias, Tunisia plus Malaki Kalikiaba, Lasani Galogo, Tunisia plus Malaki May, plus Karishan,